ये आ गई है मेरी SSD, लगाते हैं इसको मेरे लैपटॉप में। और यहाँ मेरी फट ली थी। सो दिस इज क्रूशियल P31TB M.2। टाइट होने की वजह से ये स्क्रू मेरे से खराब हो गया था और मुझे SSD के साथ जो स्क्रू आया था वो यूज करना पड़ा। तो डिस्क मैनेजमेंट में एलोकेशन के बाद मेरी SSD विजिबल होने लगती है, स्टोरेज एक्चुअली। तो फिर बस